बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हफ्ता 10 जुलाई मौसम की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। रिपोर्ट के मुताबिक आज आज़ाद कश्मीर के तमाम तर इलाकों, खित्ते पोठोहार, बालाई पंजाब, बालाई और वस्ती खैबर पख्तूनख्वा के चंद इलाकों और बलूचिस्तान में चंद मुकामात पर बारिश का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा में आज मानसेरा, हरीपुर, बटग्राम, चारबाग, सवात, सवाबी, मर्दान, पेशावर, चारसदा, नौशेरा, कोहाट, हंगू, टल और बन्नू के चंद मुकामात पर मतला जुज़वी तौर पर आलूद रहेगा और चंद एक मुकामात पर बारिश भी मुमकिन है। बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों में मौसम गर्म रहेगा, ताहम बारखान, कोहलू, रकनी, जोब, बेला, खुजदार और लसबेला, तुरबत, खारान, अवारान, दालबदीन और मुल्का इलाकों में चंद एक मुकामात पर मतला आलूद रहने के साथ साथ चंद मुकामात पर बारिश का इम्कान है। सुबह सिंध के अक्सर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, ताहम थरपारकर, उमरकोट, इस्लामकोट, मीरपुर खास, हैदराबाद समेत जनूबी सिंध और कराची, ठट्ठा, बदीन समेत साहिली इलाकों में समुद्री बादलों का आना जाना लगा रहेगा और कहीं कहीं बूंदाबांदी का भी इम्कान है। सक्खर, जैकबाबाद, शिकारपुर और घोटकी में मतला जुज़वी तौर पर आलूद हो सकता है, ताहम ज़्यादातर मुकामात पर मौसम खुश्क रहेगा। पंजाब के हवाले से अपडेट है कि पंजाब की अक्सर वस्ती और जनूबी इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, ताहम बालाई इलाकों में मतला आलूद रहने के अलावा मुख्तलिफ मुकामात पर बारिश का इम्कान है। आज जेहलम, गुजरात, गुजरावाला, मुरीद के, नारोवाल, सरगोदा, हाफिजाबाद, मंडी बहाउद्दीन, वजीराबाद, गखड़ मंडी, तलागंग, चकवाल, लाहौर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, अटक, जंड, पिंडी घेप, कालाबाग और मुल्का इलाकों में बादल बनने का अमल शुरू हो चुका है और चंद मुकामात पर सुबह के औकात में बारिश भी हुई है और बाद मुकामात पर आज दिन के दौरान मतला आलूद रहने के अलावा बारिश का इम्कान है। जनूबी पंजाब के अक्सर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, ताहम कोहे सुलेमान और चोलिस्तानी पट्टी पर रहीम खान, खानपुर में चंद मुकामात पर मौसम आलूद रहने का इम्कान है और कहीं कहीं बारिश भी देखने को मिल सकती है। ये थी आज की वेदर अपडेट। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।